हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। गाइस मैं तो अच्छी हूँ और आशा करती हूँ कि आप लोग भी अच्छे हैं। गाइस आज हमारे यहाँ पर बारिश हो रही है, बहुत ज़ोर से बारिश हो रही है और इतनी ठंड है उस पर ये बारिश अभी और भी ठंड लगने वाली है शायद। तो इस ठंड में तो काम करना मुश्किल हो गया था, अभी ये बारिश आ गई तो और भी मुश्किल होगा ना बाहर जाना और कुछ काम करना बाहर जाके। तो क्या करें, बारिश है तो अभी शायद रुकेंगे भी नहीं, इतनी बारिश है। क्या आप लोगों के यहाँ भी बारिश हो रही है? प्लीज़ बताना।